Hi guys, welcome to my channel. So recently I visited General Bazaar and General Bazaar is like paradise for ladies. Aapko jo chahiye sab milega. You get gold, you get silver, you get plastic items, aapko wholesale ki shops mil jayengi, aapko cloths ki shops mil jayengi. You get like every decorative items, you get lingerie, you get footwear, everything. Basically you name it, they have it. Okay, so General Bazaar is like a big supermarket और आपको बस bargain करना आना चाहिए. You will get super duper excellent quality products there, provided you know bargaining and provided you know the difference between good and bad. Okay, so let's get started and see what all I have got from there. So the first thing which I got is this beautiful dupatta. ये मुझे मिला था 150 rupees में and this is a nice silk type, like tissue silk type cloth. तो ये बहुत ही elegant लगेगा. You can wear it on a plain black kurta. I am planning to wear it on that. So the next one I got a couple of kurtas. ये basically आप dress बोल सकते हो क्योंकि ये full length है. If I wear these dresses are touching the floor literally. So the first one is this blue colored कुर्ता. इट्स अ वेरी सिंपल ए लाइन कुर्ता, पूरा फ्लोर लेंथ तक है. बेसिकली इट हैड अ जैकेट एज वेल, स्लीवलेस जैकेट था इसके साथ कॉलर वाला, विच आई डिड नॉट लाइक. तो मैंने उनसे कहा कि मुझे बस कुर्ता चाहिए, तो ही वॉज वेरी काइंड इनफ टू गिव मी दैट. काइंडनेस की क्या बात है, उसका वैसे भी बिजनेस हो रहा है तो ही डज नॉट माइंड. तो आपको अगर अब कुछ ऐसा लेना है तो यू कैन बेसिकली डिस्कस एंड यू कैन बार्गेन. People are very casual there. आपको जो लेना है वो दे देंगे. It's not like it's a set, you have to buy it like a set. ऐसा कुछ भी नहीं होता है वहां पे. अगर आपको कोई चुन्नी मिल गया टॉप के साथ जो आपको पसंद नहीं है, you can tell them I don't want the चुन्नी, I want only the top. They will give you. And there are certain dresses जिनके साथ प्लाजोज या कुछ पैंट्स आती हैं जो आपको पसंद नहीं है, तो you can buy only the top. So completely your choice, it's your choice. So yeah, so this one I got for 500 rupees. This is a floor length kurta. The next one is this beautiful lemon yellow dress, again floor length. इसपे बहुत ही सुंदर सा gold color के buttons लगे हुए हैं. If you can see, if the camera is catching. So it's a very nice elegant piece. ऐसे front में opening है. So you can wear a palazzo, lehenga, jeans, legging, whatever you like underneath. अगर आपको नहीं पहनना है चलेगा, क्योंकि वैसे भी ये पूरा फ्लोर लेंथ है एंड इट्स कम्प्लीटली लाइक अ फ्रॉक. सो ये भी मुझे मिला था 500 रुपीज में बिकॉज आई बार्गेन्ड. द नेक्स्ट वन इज दिस ब्यूटिफुल हाईलो ड्रेस. सो दिस इज द ड्रेस. तो इस तरह से ये कुर्ता आता है. And this is the bottom part. So you have like front part ending here and the back part goes all the way down till floor. तो ये वाला कुर्ता मुझे मिला था 600 में, 600 because I bargained well. And then the last one is my favorite. ये mango yellow है. The first one was lemon yellow, this is a mango yellow dress. It's a complete full covered dress right from collar till your toe. तो ये ऊपर से लेके नीचे तक इट्स कंप्लीटली लाइक बुरखा. इस तरह से आता है, इफ यू कैन अंडरस्टैंड दी शेप. सो दिस इज द ड्रेस, पूरा नीचे एंड फुल फ्लेयर का है, बहुत ही अच्छा है. दिस वन ऑल्सो आई गॉट फॉर 600 रुपीज. ऑफकोर्स मुझे बार्गेन करनी पड़ी थी. आई हैव गॉट नाइस मिरर वर्क हियर ऑन द टॉप. बहुत थोड़ा सा, बहुत ही बारीक काम किया गया है यहाँ पे. एंड वी ऑब्वियसली हैव सम बटन्स हियर. तो सो दीज आर द कुर्तास आई गॉट एंड आई वुड सजेस्ट यू नॉट टू गो फॉर ट्रायल रूम्स इन रैंडम शॉप्स.
ऐसा नहीं कि ऐसा कुछ होता है वहां पे, बट जस्ट टू बी सेफ, बेटर टू अवॉइड. आप ऊपर से भी टेस्ट कर सकते हो कि आपको ये ड्रेस फिट आएगी या नहीं. अगर आपको डाउट है, गो फॉर वन एक्स्ट्रा साइज. लाइक इफ यू आर स्मॉल, गो फॉर मीडियम. इफ यू आर मीडियम, गो फॉर लार्ज. अगर थोड़ा बड़ा रहेगा, यू कैन जस्ट ऑलवेज गेट इट ऑल्टर्ड. सो व्हाइल यू आर बाइंग, मेक श्योर कि बटन्स आर देयर, स्टिचेस आर प्रॉपर, क्योंकि देर आर चांसेस कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा फटने की चांस होती है, कि दे आर वेरी रेकलेस अबाउट द क्लोथ्स. जो स्टोर कीपर्स होते हैं, दे डोंट टेक केयर ऑफ द क्लोथ्स एट ऑल. ओके, सो आपको बहुत ध्यान से देख के लेना पड़ेगा. दैट इज ऑलवेज देयर इन एनी चीप मार्केट्स. देन आई गॉट दीज थ्री प्लाजोज फॉर 600 ईच. दे कोटेड मी 650 एंड यू नो हाउ गुड आई एम एट बार्गेनिंग. तो मैंने बस 50 रुपए का बार्गेन किया. आई मीन आई कुड हैव आस्क्ड फॉर मच चीपर प्राइस. अगर 500 में आ जाता तो और अच्छा रहता. वेल, माई फ्रेंड्स टोल्ड मी दैट आई शुड हैव बार्गेन, बट आई डिड नॉट, क्योंकि इतना अच्छा क्वालिटी था इन प्लाजोज का, आई कुडंट बार्गेन. आई शो यू. सो दिस इज वन पिंक प्लाजो. ये प्लाजो बहुत ही बढ़िया है. इट्स फ्री साइज, यू कैन सी वी आर गेटिंग लटकन्स हियर. यहाँ पे आपको इस तरह की लटकन्स भी मिल जाती हैं. और ये जो बॉटम है, यू कैन सी हाउ ब्रॉड इट इज. If you can see it, this is like super broad. The next design was this printed plazo. So this is the printed plazo which I got. आप इसको किसी भी t-shirt के नीचे या कोई भी plain कुर्ते के नीचे आप पहन सकते हो. Like it will look like super duper classy. बहुत अच्छा लगेगा. But if you are wearing a messed up kind of design एट टॉप, मेक श्योर आपका बॉटम सोबर रहे. अगर आपका बॉटम बहुत फ्लैशी है, तो मेक श्योर कि आपका टॉप सोबर रहे. तो डोंट डू अ फ्लैशी एंड फ्लैशी कॉम्बिनेशन, लुक वेरी वियर्ड. सो दैट्स द सेकेंड वन. एंड द थर्ड वन इज ऑब्वियसली अ वेरी ब्यूटिफुल ऑफ व्हाइट प्लाजो. ये जो है किसी भी ड्रेस के साथ जाएगा, आई मीन मोस्ट ऑफ द ड्रेसेस. सो दैट्स व्हाई आई गॉट दिस. देन आई बॉट कपल ऑफ ईयर स्टड्स, नॉट मोर, ओनली टू. सो दीज आर द टू डिजाइन्स. द फर्स्ट वन इज दिस वन. So the first one is this one, if you can see. Are they focus? So the first one is this one. And the next one is also a very beautiful, pretty design. Are they focus? So these I got for 75 rupees and these I got for 65 rupees. I bought these from shop. अगर आप इसको ठेले पे लेते हो तो ये आपको करीब करीब 30 या 40 में मिल जाएगा. बिकॉज आई बॉट इट फ्रॉम अ शॉप, आई गॉट फॉर 75 एंड 65 ईच. तो थिंग इज लाइक कि आपको सिमिलर काइंड ऑफ थिंग्स ठेले पे भी मिल जाएंगी एंड द सेम थिंग्स यू विल गेट इन अ शॉप एज वेल. सो ऑलवेज मेक श्योर कि यू ट्राई टू फाइंड दीज थिंग्स ऑन द ठेला. इफ यू कैन नॉट फाइंड, गो फॉर शॉप. अगर आपको आपको ये चीज ठेले पे मिल रही है तो ऑब्वियसली सेम क्वालिटी ही रहेगा. सारे लोग एक ही जगह से उठाते हैं, सेम क्वालिटी विल बी देयर. ओनली थिंग इज बिकॉज द शॉप गाइज मेंटेन देम, दे हैंग देम प्रॉपरली एंड दे डू द पैकिंग एंड ऑल, आपको इतना रेट देना पड़ेगा. लेकिन अगर आप इसको ठेले पे लोगे, आपको बहुत सस्ते मिल जाएगा. सो आई गॉट दीज टू स्टड्स विच आर वेरी नाइस, आई लव देम. सो द लास्ट थिंग आर द पेयर ऑफ फुटवेयर. दीज आर लाइक बेडरूम फुटवेयर, घर के अंदर पहनने के लिए है. और दीज हैव गॉट लाइक नाइस फ्लफी फीलिंग एंड वी हैव बिग बिग पर्ल्स मेड देयर. पर्ल्स ऑब्वियसली सही वाली पर्ल्स नहीं है, डुप्लीकेट है ऑब्वियसली. थोड़ी मोती का बस डिजाइन दिया हुआ है, बट दे लुक सुपर सुपर क्यूट. मेरा बिल्कुल भी प्लान नहीं था लेने का, बट रैंडमली वी बम्प्ड इनटू दिस शॉप एंड माई फ्रेंड टोल्ड मी कि दे आर लुकिंग वेरी क्यूट. Unfortunately, she was planning to buy, but she couldn't find her size. But मेरा size available था. I was having no plans of buying it. लेकिन क्योंकि वो देख रही थी, and I also got like bit ले लेते हैं ना क्या जा रहा है. So I got this for 350 rupees. So that's it. So these are a couple of things which I bought from General Bazaar, and it was a great experience. I will try to make some more vlogs about the shopping hauls, and I'll try to mention the related information ताकि आपको भी लेने में आसानी हो. अगर आप कोई भी शॉपिंग की जगह ऐसी इंटरेस्टिंग लगे और यू वॉन्ट मी टू विजिट दैट प्लेस, प्लीज डू लेट मी नो. जनरल बाजार में बहुत सारी ऐसी फैंसी शॉप्स भी हैं जहां पे आपको एडीएस की कॉस्मेटिक्स मिल जाती हैं.
ADS is obviously not fake. ADS to ADS hai, obviously they are very cheap and they are like okay, reasonable. Not super good quality. They might react with your skin, so you have to be very careful before buying those. And aapko bahut sari duplicate products bhi dikh jati, like Revlon, like Lakme, like Maybelline's and all. Lekin I am 110% sure they are not original, they are duplicates. So be very careful when you buy cosmetics there. So I do not prefer cosmetics in General Bazaar or any local flea market for that instance. Kyunki wahan pe, I'm pretty sure they don't give you original cosmetics. As I was telling, General Bazaar is very close to Secunderabad. Bahut hi purana market hai. It's like Marwadiyo ka adda hai basically. So you get lot of you get to see lot of Marwadis there, very beautiful pretty faces. And bahut hi congested area hai. If you are like very claustrophobic, better to avoid that place. Kyunki bahut hi narrow galiyan rehti hain, bahut hi narrow shops hain wahan pe. You have to like you have to eat well, अच्छे से पानी खाना सब खा पी के आप जाइए, तब आप आराम से वहां सर्वाइव कर पाओगे. एंड द बेस्ट टाइम टू गो इज यूजुअली इवनिंग्स, लाइक 3 या 4 बजे के बाद आप जाइए. थोड़ा सा वहां पे जो रश है कम होगा एंड गर्मी भी थोड़ी कम होगी. सुबह में अगर आप जा सकते हो एक्सीलेंट, क्योंकि तब तो बिल्कुल भी कोई नहीं होगा. शाम में तो बहुत रद्दी होती है, देर आर लाइक सो मेनी पीपल देर एंड यू विल बी लाइक suffocating in crowd. So yeah, so daytimes are better, weekdays are much better. Weekends में होता है कि आधे से ज्यादा shops बंद होती हैं. पहले तो पूरा बंद होता था General Bazaar, I don't know why, but अभी लोग जो है General Bazaar को थोड़ा सा खोल रहे हैं, like 50% of the shops are open during Sunday. इससे पहले Sunday तो पूरा proper बंद होता था. तो yeah, that's it. So this is my short shopping haul of General Bazaar. Next I am planning to visit some other place and I will share my experience with you. Until then, take care and bye.